हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और जी अपनी लाइफ को बहुत ही मज़े में कर रहे होंगे। स्पैन जी, तो मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था कि मुझे फ़्लू था, तो आज मैं बता रही हूँ आपको कि मैंने अपना फ़्लू कैसे ही एक दिन में ठीक किया। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को देखते रहें, मैं डिफरेंट मेथड्स बताने वाली हूँ आज आपको। सबसे पहले जी विक्स लेनी है आपने और विक्स को अपने गले पे लगाना है। इसकी स्मेल बहुत ज़्यादा होती है, आप लोग अगर इसे अपने फेस पे कहीं भी लगाएंगे तो ये आँखों में ज़रूर चुभती है, तो इसलिए आपने इसे फेस पे कहीं नहीं लगाना बल्कि नेक पे लगाना है और अपनी बैक पे लगाना है। ठीक है, और इसके अलावा आपने इसको गर्म पानी में ऐड करके इसकी स्टीम लेनी है और बच्चों को भी इसी तरह आपने स्टीम देनी है, जिससे बहुत जल्दी उन्हें आराम आएगा। इसके अलावा ये फ्लू इजी का पैक है। ठीक है, ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इसका जायका थोड़ा सा कड़वा होता है, ठीक है, लेकिन ये बहुत इफ़ेक्टिव है। ख़ास तौर पे ये बच्चों के लिए है, बुखार के लिए भी है। ठीक है, स्नीजिंग, अगर आपको चक्कर आ रहे हैं, सोर थ्रोट, आपका गला ख़राब है, बॉडी पेन, अगर आपको बुखार की वजह से जिस्म में दर्द है, और रेनी और ब्लॉक्ड नोज़ के लिए। ठीक है, आपको छींकें बहुत ज़्यादा आ रही है तो ये बहुत ही पावरफुल है। ठीक है, आप इसको गर्म पानी में मिला के लें और ये बच्चों के लिए है। तो बच्चों को आपने हाफ साशे ऐड करके देना है और ख़ुद आपने एक कप पानी में पूरा ऐड करके पी लेना है। और अगर आपको बीपी या इस किस्म का कोई भी प्रॉब्लम है, ऊपर लिखा भी हुआ है, ठीक है, वो वाले मरीज़, मोतिया, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, जिनको भी है डायबिटीज़, तो वो लोग अपने डॉक्टर से मशवरा करके इसे लें। कोई भी चीज़ हो वो अपने डॉक्टर से मशवरा किए बगैर कुछ भी ना यूज़ करें। ये नॉर्मल लोगों के लिए जो नॉर्मल है। ठीक है, उसके बाद आ जाती है जी बारीक गुड़ और अदरक की। गुड़ और अदरक मिक्स करके खाना जो है ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है फ्लू के लिए, ख़ास तौर पे विंटर्स में। और जो बच्चे सिर्फ अदरक का पानी नहीं ले सकते या अदरक की चाय नहीं पी सकते, वो सिर्फ गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी देर बाद आपने शक्कर को है ना वो खा लेना है, तो उससे भी आपका ज़ुकाम बहुत जल्दी बेहतर हो सकता है। और बच्चे ख़ास तौर पे जो है वो कोई भी चीज़ नहीं लेते, तो उनके लिए गुड़ बेस्ट है। अच्छा जी, गुड़ और अदरक का पेस्ट आपने इस तरीके से बनाना है कि अदरक को आपने छील के उसको पीस लेना है अच्छे तरीके से, फिर उसमें शक्कर ऐड कर देनी है। अगर आप अदरक जो है वो नहीं लेना चाहते तो सिर्फ उसका पानी लेके शक्कर में ऐड करके वो खा सकते हैं, और ऊपर से चाय वगैरह या वार्म वाटर पी ले तो ये भी बेस्ट है। उसके बाद जी आ जाती है कहवे की बारी। ये अदरक की चाय है और सब्ज़ चाय मिक्स है। ठीक है, ये ही वो रेमेडी है जिससे मुझे बहुत जल्दी आराम आ जाता है। ठीक है, इसमें आपने ऐड करनी है अदरक, गुड़ और ग्रीन टी। ठीक है, जस्ट ये ऐड करनी है। पहले आपने गर्म पानी रख देना है बॉईल होने के लिए, उसमें अदरक को कट करके स्लाइसिस में डाल देना है और उसमें ग्रीन टी डाल देनी है। ग्रीन टी आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मैंने दोनों चीज़ें ऐड कर दी हैं और अब मैं इसको बॉईल करूँगी अच्छे से। ठीक है, अच्छे से बॉईल करना है और दम दे के बॉईल करना है, आपने ऐसे ही नहीं बॉईल करना। इसको खुला बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। अगर आप इसको खुला छोड़ेंगे तो उससे आपको फिर आराम नहीं आएगा या वो आपको इफ़ेक्ट नहीं होगा जो होना चाहिए।
जब आप बॉईल कर रहे हो तो इसको आपने लिड लगा देनी है और 5 या 10 मिनट के बाद जब सही बॉईल आ जाए तब उसको ओपन करना है और उसमें ऐड कर देना है गुड़। ठीक है, गुड़ ऐड करके फिर आपने इसको दम देना है 5 से 10 मिनट। जब ये पानी जो है ना इसका वो 1 कप रह जाए, आपने इसमें पानी जो ऐड करना है वो 4 कप ऐड करना है और जब वो 1 कप रह जाए तो आपने फिर उसको चूल्हा बंद कर देना है और कप में डाल लेना है और उसके बाद गरम गरम ही पीना है। ठीक है, जिससे आपको बहुत जल्दी आराम आ जाएगा। जिस चीज़ को भी आजकल फ्लू का प्रॉब्लम है वो अदरक वाली चाय ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ठीक है, मुझे भी इससे बहुत जल्दी आराम आया है। इसके साथ ही जी मुझे दीजिए इजाज़त, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा।